स्वागत है आपका हमारे एक और न्यू वीडियो में। चलिए दोस्तों देखते हैं आज और एक खिलौनों की न्यू वीडियो। ये क्या हमारा ट्रक पलट गया दोस्तों। चलिए दोस्तों चलते हैं। और ये हमारा ट्रक अच्छा जा रहा था लेकिन यहाँ पे पलट गया दोस्तों, नुकसान हो गया हमारा। अभी दूसरा ट्रक भी, ओ भाई क्या हो रहा है, ये सारे ट्रक हमारे पलटते जा रहे हैं और ये तो ऊपर से गिरा है यार। चलिए दोस्तों आगे चलते हैं। अच्छा वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो। चलिए हम ट्रक लेके चल रहे हैं दोस्तों। ये हमारा ट्रक गया, अब हम ये वाला ट्रैक्टर लेके चलते हैं। इसकी ट्रॉली कितनी छोटी है दोस्तों। अब ये जेसीबी लेके चल रहे हैं हम दोस्तों। देखिए हमारी जेसीबी सही जा रही है। अब हम ट्रक लेके चलते हैं। ये ट्रक भी हमारा सही जा रहा है फिलहाल। अब हम दूसरा ट्रक लेके चलते हैं। ये ट्रक भी हमारा सही चल रहा है, बढ़िया। ये ट्रक भी हमारा अच्छा खासा जाता हुआ सही निकल गया। अभी हमारी रेड कलर की जेसीबी है, ये भी जा रही है दोस्तों। अभी हमारा एक और ट्रैक्टर है, ये चल रहा है, ये सही जा रहा है। अभी हमारा एक और ट्रक चलता हुआ, अभी हमारा दूसरा ट्रक आया, ये भी जा रहा है, ये अच्छा खासा चलता हुआ जा रहा है दोस्तों। अभी ये ट्रैक्टर ट्रॉली, दो ट्रैक्टर ट्रॉली दोस्तों। देखो बहुत मजा आएगा हमारी इस वीडियो में, आपको ऐसे ही बने रहिए। अब ट्रक ये जा रहा है ट्रक दोस्तों, ये जा कहाँ रहा है आखिर देखिएगा। अभी हमारी दो जेसीबी चल रही हैं दोस्तों। चलिए दोस्तों लेके चलते हैं दोनों को। अभी हमारी न्यू जेसीबी देखो दोस्तों, अलग मॉडल में आई है ये जेसीबी। अब यहाँ से हम भरेंगे ये रोड़ा, ये ढेर हम भरेंगे लेके जाएंगे और वहाँ पे वो गड्ढा है उसमें डालेंगे। आज हम लेके तो वैसे पुल बनाने के लिए जा रहे हैं दोस्तों। अभी ये गड्ढा है यहाँ पे देखो, ये हमारा ट्रक आया, सही है बढ़िया। अब ये दूसरा हमारा ट्रक आया, ये गड्ढे में निकल के जा रहा है दोस्तों। ये भी यहाँ पहुँच चुका है। अब हमारा ये तीसरा ट्रक आया दोस्तों, ये भी यहीं आगे रुकेगा। अभी हमारा एक और ट्रक आया दोस्तों, ये भी यहीं आके रुकेगा दोस्तों। इन सब में लेके जाएंगे। अब हमारे ट्रैक्टर ट्रॉली आए, इसमें भी भरेंगे हम ये सब। चलिए दोस्तों एक और ट्रैक्टर ट्रॉली, बढ़िया आ रहा भाई, रोक ले उल्लंघ, उस पे ही चढ़ाएगा। अब देखिए हमारे पास इतने सारे व्हीकल्स हैं दोस्तों, आपको बहुत मजा आएगा हमारी वीडियो देखने में। आपको आगे देखते रहिए ऐसे ही हमारी वीडियो। चलिए दोस्तों भरते हैं यहाँ से रोड़ा, और ये रोड़ा भरने में आपको बहुत मजा आएगा दोस्तों। ये हमने भरा इस ट्रक में रोड़ा और ये हमारा ट्रक लेके चल पड़ा है इस रोड़े को देखो। अब ये एक और हमारा यहाँ पे ये गड्ढा कर लिया है हमने भरने के लिए। ये जेसीबी ने ये भी भर दिया, ये भी हमारा ट्रक चल पड़ा है दोस्तों। देखिए ऐसे ही देखते रहिए हमारी वीडियो को। अब ये हमारा एक और ट्रक आया, इसमें हम मिट्टी भरेंगे, यही रोड़ा। अब चलिए दोस्तों इस जेसीबी से हम दोबारा भरते हैं, इसमें डालते हैं। ये देखो हमने डाल दिया, ये भी भर गया, ये लेके चल पड़े हैं हम यहाँ से। तो इसमें भरेंगे हम, ये भी भर चुका है दोस्तों, ये लेके चल पड़े हम। देखो यहाँ से, ये देखो। अब इस ट्रैक्टर ट्रॉली में भरेंगे हम, ये भी भर गई है हमारी, ये भी चल पड़े हैं लेकर के। अब इसमें भरेंगे हम, ये लास्ट है भाई वो, इसमें भी हमने ये देखो भर दिया है, ये भी भर गया, ये भी लेके हम चल पड़े हैं दोस्तों। अब हमारी जेसीबी भी जा रही है, अब वो वाली जेसीबी भी हमारी जा रही है। देखो सारे जेसीबी हमारे चलते हुए यहाँ से, ये भी चलती हुई। अब हम चलिए दोस्तों चलते हैं, अब वहाँ पर डालेंगे हम। ये हमारा ट्रक आ रहा है देखो, ये तो सही आ रहा है। और हमारा ट्रक ये आता हुआ, और ये देखो ये गिर गया दोस्तों, ये क्या हुआ। तो अच्छा आ रहा था बिल्कुल बढ़िया, और ये हमारा ट्रक पलट गया है दोस्तों। ये वाला ट्रक हमारा सही है, निकल गया यहाँ से, तो निकल गया है। अब ये हमारा ट्रक आ रहा है नेक्स्ट, दूसरा वाला, ये भी सही निकल रहा है। ये क्या दोस्तों, ये गड्ढे में, ओ भाई हमने सोचा था निकल जाएगा लेकिन ये गड्ढे में गिरा जा करके दोस्तों, ये तो नुकसान हो गया बहुत ज़्यादा हमारा। अब ये हमारे ट्रैक्टर ट्रॉली आ रहे हैं, ये भी निकल गए। अब ये हमारा ट्रक यहाँ से जाता हुआ, ये दोस्तों ये भी गड्ढे में सब गिर गया।